सब आ रहा 4K HDR स्ट्रीट। हाँ जी। कारोबार खत्म है और कोई सरमायाकारी नहीं आ रही है।
4K HDR Street. 4K HDR Street. ਚੱਲ ਭਾਈ ਜਾਨ हालात है मेरी बो का वही नोट कर रहे हैं. हाँ अल्लाह खैर करे. ये मेरी बो का हालात है मेरा नवाज क्यों अल्लाह कारोबार में बरकत करे.
क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसा चल रहा है कारोबार? सुना हमारे कारोबार खत्म है, मुल्क में सरमायाकारी नहीं आ रही। तो पहले होलसेल खत्म था, परचून भी खत्म है। एक महंगाई है और हालात ऐसे दो जूते टाइम भी का खुद ही खाना गिर रहे मुश्किल थे। हो गए। अभी चीप सी दरखास्त है, कोई और बंदे लेके आए, ये बंदे मारे हैं। इनने अवाम को बहुत ज़्यादा दे दिया कि हर बंदा परेशान है। अल्लाह आसानी पैदा करे। और सही बात बताओ, अमीर लोग तो चलो उनका तो फिर भी चल जाते हैं। ये गरीब आवाम जो है ना, दूसरी बात ये ये जो बाहर रेडी लगते हैं बेचारे ना, इनका तो इतना बुरा हाल किया ना, जितना भी है रेडी लगते हैं बाहर बाज़ारों में, इधर अनारगली जो ऐसा और बाज़ार है ना, गरीब लोग है ना, तो गरीब लोग एक तो इनका सामान उठाते वापस देते भी नहीं है ना। तो एक रेडी गरीब लेगा ना 15 साढ़े 16,000 रुपये का एक रेडी है, एक लेके गया ना तो 16,000 ऊपर महीने में भी नहीं कमा सकते। सब के ऐसा बुरा हाल किया कुछ ना। अल्लाह आसानी पैदा पूरी मुल्क की ओर हालत खराब है। अल्लाह असल आसानी। में बस एक तो एक हमारा अमाल ऐसा है कि अल्लाह कहते हैं कि जब मैं नाराज़ होता हूँ ना, फिर मैं लोगों पे आप लोगों पे ऐसा लोग मुसलत कर लो ना कि आप लोग को जलील करें। जिस मुल्क में इंसाफ नहीं होना, और इंसाफ दूसरा हमारे वो नबी ने मुल्क सल्लल्लाहु तबाह अलैहि हो वसल्लम ने फरमाया था कि औरत हुक्मरान जब भी होगा, जिस मुल्क में भी होगा ना, वो कभी कामयाब नहीं होते, वो जायज़ भी नहीं है। चलें, अल्लाह खैर करे। दिस इज़ अ यूट्यूब चैनल 4K HDR स्ट्रीट। और के HDR स्ट्रीट। आ जाओ क्या हाल है? कैसे? लेकिन थोड़ा सा तुम्हारी दिवाली बनने वाला मार मार छीतर मार एक थोड़े रुपये होता है
Io quando sei da questo ragazza fa la con la mamma sbagliata quelle le siamo a साजी पानी ना सब आ रहा 4K HDR स्ट्रीट हाँ जी चैनल का नाम इस पे गटर वगैरह हाँ गटर मैं नहीं वो अपनी कंपनी का नाम है चैनल का नाम 4K HDR स्ट्रीट ठीक है यूट्यूब पर ठीक हो अस्सलाम वालेकुम। काम चल रहा है कि नहीं वालेकुम सलाम काम काम शाम नहीं है यार। अल्लाह आसानी कर यार गुलिया पास का था यार कितना लगा आवडू नंबर से दे नंबर मैं उधर ही जा रही हूँ कैमरा इधर ला लिया सही है बेहतरीन आप मेरी ना पानी दी पानी भी मेरी तेरी मूवी की बनी 4K HDR स्ट्रीट चैनल का नाम ही यूट्यूब का नाम मैंने कहा अच्छा यूट्यूब हाँ बस पता चलना चाहिए पानी इधर खड़ा है। 5-6 वाले को बता दो। क्या ये भाई बहुत गरीब है, ये मेरा पोता है, इसकी गाड़ी होने को लिए पानी की माँ की छूट।
अपना तो अपने बीबी पंप का नहीं किधर बीबी पंप का किधर किधर
कितनी देर बारिश हुई? कितनी देर बारिश हुई? बीबी 5 मिनट तक कितनी देर? गटर वगैरह तो क्या हाल है? क्या हाल है?
बीबी पास का किधर है? बीबी पास ये गली है। चलो भी चांदी की कंगन आगे दे मशरूम बच्चों की प्यारी बात छड़ी है वो भी छड़ी बच्चियां माल 200 बच्चियां माल 200 अस्सलाम वालेकुम। क्या बोलना है हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। अभी बीबी पास कर वॉक नहर से क्या